نحمدك يا الله ونصلي ونسلم عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى آمنت بالله آمنت بالله صدق الله العلي العظيم بارگاہ رسالت مآب میں پورا مجمع کمال عقیدت و احترام کے ساتھ درود و سلام کا نذرانے محبت پیش کر لے اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ الکرام و ابنہ الکریم و بارک و سلم صلاتا و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ و بارک و سلم حضرات آج کا یہ عظیم الشان روح پرور ایمان افروز جلسہ نور عرس مقدس کے عنوان سے جس میں ہم اور آپ شریک سعادت ہیں مولا کریم ہماری اور آپ کی حاضریوں کو قبول فرمائے اور اس جلسہ نور کے فیوز و برکات و کمالات حسنات و خیرات و صدقات سے ہم غربائے اہل سنت کو مالا مال فرمائے پوری توجہ کے ساتھ آپ بیٹھیں اور انتہائی لگن کے ساتھ آنے والی گفتگو کو آپ سماعت فرمائیں آپ بعد نماز عشاء سے لے کر اس وقت تک علماء شعراء حفاظ سے ان کی تقریریں اور نعتیں سماعت فرما رہے ہیں قرب و جوار کے دیندار با اخلاق اور ذمہ دار علماء ائمہ اساتذہ سبھی ممبر نور پہ تشریف فرما ہے میرے بعد آپ کو بلند اقبال حضرت اسد اقبال کو سماعت کرنا ہے اور ہمارے ان کے بیچ میں پھر کفیل انبر صاحب کو سننا ہے قاری غلام نور مجسم صاحب کو سن چکے ہیں جتنی فرمائشیں تھیں وہ مختصر مختصر میں ساری فرمائشیں مکمل کر دی ہیں لیکن ایسا نہیں ہے کہ ان کے زنبیل میں اب سب ختم ہو چکا ہے مال تھوک کا تھوک ان کے پاس ہے یہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے سمانی خاکہ کے تعلق سے جو چند شعر انہوں نے پیش کیا یقیناً اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے صدقے میں اللہ انہیں برکتوں سے مالا مال فرمائے حضرات دنیا کے کونے کونے سے چل کر کے حجاج کرام مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ پہنچ چکے ہیں آج قربانی کی آخری تاریخ تھی ہم اور آپ قربانی سے فارغ ہوئے آپ کے آبادی کے ایک جلیل القدر بزرگ حضرت بابرکت سند الاصفیہ حضرت صوفی شاہ شوکت علی رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس کے تعلق سے آپ یہاں حاضر آئے جب ہم منبر شریف پہ آئے غالباً غلام نور مجسم صاحب پڑھ رہے تھے ایک نوجوان ادھر سے کھڑا ہوا اور سرکار سرکاہی کا نعرہ لگایا تھوڑی دیر کے بعد میں نے دیکھا ادھر ایک نوجوان کھڑا ہوا بستی بستی قریا قریا کا نعرہ لگایا میں نے کہا الحمدللہ یہ ادھر کا نعرہ اور ادھر کا نعرہ سن کر کے میرے سمجھ میں آ گیا کہ الحمدللہ ولیوں سے محبت کرنے والے لوگ ہیں اب جتنے لوگ کرتے ہو ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ ایسے نہیں چلے گا زور سے بولو اور محبت سے بولو اور عقیدت سے بولو الحمدللہ اور ہم جس ہندوستان میں رہتے ہیں یہ ہندوستان کی سرزمین یہ کوئی معمولی جگہ نہیں ہے یہ انتہائی مردم خیز ہے یہی وہ بھارت ہے کہ اگر ایک طرف نظر اٹھا کر کے دیکھو تو بھارت کا شہنشاہ خواجہ غریب نواز کا جلوہ نظر آتا ہے یہی ہندوستان کی سرزمین ہے
कि अगर आप नजर उठा करके देखें तो ख्वाजा कुतुब की कुतुबियत के जलवे नजर आते हैं। इसी हिंदुस्तान की सरजमीन पर हजरत सैयदना महबूब इलाही की महबूबियत का जलवा नजर आता है। इसी हिंदुस्तान की सरजमीन पर हजरत अमीर खुसरू का इश्क नजर आता है। यही हिंदुस्तान है कि अगर एक तरफ नजर उठा करके देखो तो गौसे बंगाल का जलवा नजर आता है, एक तरफ और नजर उठा करके देखो तो सैयदना अलाउल हक पंडवी की तजल्ली नजर आती है। और इसी हिंदुस्तान में लोग कुर्सी और तख्तो ताज के चक्कर में लगे रहते हैं और बूट पहनकर लाश पर चलने में कोई रेग नहीं करते हैं, लेकिन इसी हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक ऐसी शख्सियत नजर आएगी जिसने तख्तो ताज को ठोकर लगा दी है, उसी को सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी कहा जाता है। इसी हिंदुस्तान की सरजमीन पर गौसे बंगाल का जलवा नजर आएगा, गौसे ग्वालियर की तजल्ली नजर आएगी। आगे बढ़ोगे तो आप अपने इलाके को देखोगे तो सरकार सुरकाही हजरत सैयदना शाह तेग अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का तेग भी आपको नजर आएगा और उनकी अकीदत व मोहब्बत के जलवे भी नजर आएंगे। आगे बढ़ोगे तो शाह फजलुल्लाह का फजल इसी हिंदुस्तान में है, मीर अब्दुल वाहिद बिलगिरामी का तसव्वुफ इसी हिंदुस्तान में है, साहिबुल बरकात की बरकतें इसी हिंदुस्तान में है, आले रसूल अहमदी की सियादत इसी हिंदुस्तान में है, सैयदना अबुल हुसैन अहमद नूरी की नूरानियत इसी हिंदुस्तान में है। और इसी हिंदुस्तान में जब इश्को अकीदत के ऐनक को लगा करके चाहे सरकारे सुरकाही की बारगाह से उठो, चाहे सरकारे गौसे बंगाल की बारगाह से उठो, चाहे सरकारे मखदूम अलाउल हक पंडवी की बारगाह से उठो, जब हिंदुस्तान में इश्के बिलाली के मजहर को तलाश करोगे तो तुम्हारी नजर पड़ेगी उस जात पर जिसे जमाना इमाम अहमद रजा कहता है, जिसे जमाना मुफ्ती आजम कहता है, जिसे जमाना ताजु शरीगा कहता है। अल्हम्दुलिल्लाह इस हिंदुस्तान की सरजमीन पर बुजुर्गों की बरकत है जो आज हम आबाद हैं। बेशक बेशक बेशक, वाह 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 वाह। मैं ये चाहता हूं पढ़ने वाले तो बहुत हैं, असद भाई का आज भी कोई जवाब नहीं है, बेशक कल भी इनका था आज भी इनका है। और उसका कमाल बता दूं क्या है, ना इधर भागते हैं ना इधर भागते हैं, इधर इश्क है ये उधर भागते हैं। जो बिचला है वही सीधा है और जो सीधा है वही बिचला। इस्लाम न इफराद का नाम है न तफरीद का नाम है। बेशक, बेशक। बढ़ा दो, मेरे जुमले को सुनो, बढ़ा दो तो इस्लाम नहीं और घटा दो तो इस्लाम नहीं। जो मुतदिल है, इफराद और तफरीद से पाक है वही इस्लाम है। एक आया कहीं लगा चोरी की सजा है गर्दन काटना, बढ़ा दिया, इस्लाम नहीं है। क्या बात है। दूसरा तजद्दुद पसंद आया, कहां पड़े हो, चोरी की सजा है नाखून काटना, घटा दिया, इस्लाम नहीं, घटा दिया। तो जो इतना बढ़ाए कहे चोरी की सजा है गर्दन काटना, इस्लाम नहीं, और जो इतना घटाए कि चोरी की सजा नाखून काटना, यह भी इस्लाम नहीं। ना इस्लाम में इफरात ना तफरीत, इस्लाम में चोरी की सजा है हाथ काटना। तो बढ़ा दो तो इस्लाम नहीं और घटा दो तो इस्लाम नहीं। ये मसलके आला हजरत है। मैं एक जुमला बोलना चाहता हूं, उलमा तवज्जो फरमाए, बिल्कुल सादा सादा और सब रट करके जाना। जो जो है, जो जो है उसे वो मानो, यही मसलक आला हजरत है।
जो जो है उसे वो मानो और जो जो नहीं है उसे वो न मानो। ये मसलके आला हजरत है। अली को अली मानो, नबी ना मानो। अली को अली मानो, नबी ना मानो। और नबी को नबी मानो, अली ना मानो। मुस्तफा को मुस्तफा मानो, खुदा ना मानो। और खुदा को खुदा मानो, मुस्तफा ना मानो। जो जो है उसे वो मानो और जो जो नहीं है उसे वो ना मानो। यही मसलके आला हजरत। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, उर्से हजरत शौकत अली कादरी, फैजाने बराहीमी तेगी। मैं चाहता हूं आज मैं भी नात पढ़ू। पढ़ूंगी ना पढ़ू? अरे कितने लोग चाहते हो मैं भी पढ़ू? हाथ उठाओ। पढ़ू? जोर से बोल रहा। तो असद भाई का तरन्नुम कहां से लाऊं? गुलाम नूरे मुजस्सम का ततर्रुब कहां से लाऊं? कफील अंबर का लहजा कहां से लाऊं? मैंने अपनी पूरी जिंदगी चंद शेर चाहे इधर उधर के किसी के पढ़े हों, हमेशा मैंने अपने आला हजरत की लिखी नात पढ़ी। हमेशा मैंने आला हजरत सरकार की लिखी नात पढ़ी है। जहन पे जोर दीजिएगा। हमेशा मैंने पढ़ी है। इसलिए एक आदमी है जो 40 साल से पढ़ रहा है, जियारा कुह का मदीना जाए खातिन, और इतना रुपया कमा चुका यही पढ़ पढ़कर, और आज तक मदीना नहीं गया। इतना रुपया कमा चुका है। बोलो, गलत तो नहीं कह रहा हूं? अब जहन पे जोर दीजिए, मैं कहना क्या चाहता हूं। जबान पे कुछ और अंदर, जबान पर कुछ है अंदर कुछ है। सुन लो पूरी तवज्जो के साथ। आला हजरत कि हां ऐसा नहीं है जो अंदर है वही बाहर है, जो बाहर है वही अंदर है, जो दिल में है वही ज़बां पर है, जो ज़बां पर है वही दिल में है, जो कौल है वही फेल है, जो फेल है वही कौल है, जो तहरीर है वही तकरीर है, जो तकरीर है वही तहरीर है। रहते बरेली शरीफ में और दिल है मदीना शरीफ। वाह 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 वाह। रहते बरेली शरीफ में और दिल है मदीना शरीफ में। मदीना शरीफ में तवज्जो कीजिएगा। मैं चाहता हूं चंद शेर पढ़ूं, लेकिन भाई तरन्नुम में नहीं पढ़ूंगा, तहतल लफ्ज ही पढ़ूंगा। अब सब मेरी तरफ देखो, मुतवज्जे हो जाओ। आला हजरत सरकार फरमाते हैं, भीनी सुहानी सुबह में, भीनी सुहानी सुबह में ठंडक जिगर की है, भीनी सुहानी सुबह में ठंडक जिगर की है, और कलियां खिली दिलों की हवा ये किधर की है। कलियां खिली दिलों की हवा ये किधर की है। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रखते सफर बांध चुके हैं, तैयारी कर चुके हैं, और हज के सफर की तैयारी है। हटो बचो का माहौल है, मुहिबीन मोतकदीन जमा है, सामान सफर इकट्ठा हो चुका है, सामान सफर तैयार हो चुका है। गोया पूछने वाला पूछता है, ए आशिक रसूल, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत, ये तैयारी कहाँ के लिए है? ये सामान सफर कहां के लिए है? ये रखते सफर कहां के लिए है? ये हटो बचो का माहौल कहां के लिए है? ये तमाम जश्नों चरागा का माहौल कहां के लिए है? तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, काबे का नाम तक ना लिया तैबा ही कहा, काबे का नाम तक ना लिया तैबा ही कहा। पूछा किसी ने जबकि ये नुहजत किधर की है, पूछा किसी ने जबकि ये नुहजत किधर की है। यानी ए लोगो, जब मुझसे पूछने वाले ने पूछा
जब मुझसे कहने वाले ने कहा ए इमाम अहमद रजा ये तैयारी कहां के लिए, तो मैंने काबा का नाम नहीं लिया है, मैंने हतीमे काबा का नाम नहीं लिया है। जब पूछने वाले ने पूछा है तो मैंने तैबा का नाम लिया है, मैंने तैयबा का नाम लिया है, मैंने ताबा का नाम लिया है, मैंने मदीना का नाम लिया है, मैंने मुनव्वरा का नाम लिया है, शहरे रसूल का नाम लिया है, कूचाए जाना का नाम लिया है, तिबलाए तमन्ना का नाम लिया है, आरज़ूए दिली का नाम लिया है, मरकज़े मोहब्बत का नाम लिया है, महवरे अकीदत का नाम लिया है, रौज़ाए रसूल का नाम लिया है, मुआजहे रसूल का नाम लिया है, कसरे महबूब के पर्दे के जलवा का नाम लिया है, मैंने आका के मुकद्दस सुनहरी जाली का नाम लिया है। फौरन हाशिए ज़हन पर सवाल उभरता है, ए आला हजरत सरकार आप हज के लिए जा रहे हैं, अरकाने हज की अदायगी मक्का में होती है, तवाफ हो मक्का में, रमल हो मक्का में, इस्तेबा हो मक्का में, तवज्जो से मेरे जुमलों को सुनिएगा, इस्तेबा हो मक्का में, अरकाने हज की अदायगी मक्का में, वकूफ मक्का में, कयामे मुज़दलिफा मक्का में, ये कुर्ब के लिहाज से कह रहा हूँ, और कयामे मीना हो मक्का में, मक्कतुल मुकर्रमा वो मुकद्दस शहर है जहाँ प्यारा प्यारा काबा है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ बाबे काबा है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ हतीमे काबा है, और हतीमे काबा के बीचों बीच में काबा के छत के करीब नजर दौड़ाओ तो सोने का परनाला मीज़ाबे रहमत है, जिसके बारे में आया है कि जो मीज़ाबे रहमत के नीचे नमाज पढ़ ले तो गोया उसने जन्नत के अंदर नमाज पढ़ लिया है। मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ मकामे इब्राहिम है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ मकामे मुस्तजाब है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ रुकने असवद है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ रुकने इराकी है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ रुकने ईमानी है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ रुकने शामी है, मक्का ही वो मुकद्दस शहर है कि जहाँ सफा और मरवा है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ चाहे जमजम है, और चाहे जमजम में झांक कर देखो तो प्यारा प्यारा आबे जमजम है, जिसके बारे में हदीस में आया है कि जो जमजम कुआं में झांक कर देख ले ईमान की नजर से तो अल्लाह उसके सीना को कीना से पाक फरमा देगा। मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ शारिउल हिजरा है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ दारे अरकम है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ मस्जिदुल जिन है, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ जन्नतुल मुअल्ला है, मक्का वो मुकद्दस शहर है कि उसके दामन में जबले सौर है, और जबले सौर के चोटी पर देखो तो प्यारा प्यारा गारे सौर है, मक्का ही वो मुकद्दस शहर है जहाँ जबले नूर है, और जबले नूर की चोटी से चंद गज नीचे आओ तो प्यारा प्यारा गारे हेरा है, और गारे हेरा ही वो गार है कि जिस गार में आका जलवा गर थे, और कुरान की पहली आयत अल्लाह ने नाजिल फरमाई इकरा बिस्म रब्बिक, मक्का वो मुकद्दस शहर है जहाँ वादीए मीना है, जहाँ मैदान मुज़दलिफा है, जहाँ मैदान अरफात है, और मैदान अरफात वो मुकद्दस मैदान है कि उसके बीच में देखो तो रहमत वाला पहाड़ जबले रहमत है, और जबले रहमत के पीछे मुड़ कर देखो तो बतने नामान है, और बतने नामान वो जगह है कि दुनिया में पहली बार जहां आदम और हव्वा की मुलाकात। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अजमते शहरे मक्का, रिफाते शहरे मक्का। मैं कहना क्या चाहता हूं, इंतजार करो। क्या बात है हजरत, जोश में होश होश नहीं खोता हूं। सही सही, ये आला हजरत सरकार, ये सारी अजमत है मक्का को हासिल। अरे मक्का शरीफ से मोहब्बत है तो जोर से बोलो सुभान अल्लाह। वो थोड़ी थोड़ी मोहब्बत है क्या, तो और जोर से बोलिए या अल्लाह सबको मक्का पहुंचा दे, मदीना शरीफ की जियारत करा दे। अब जरा जहन पे जोर दीजिए, ए आला हजरत सरकार, ये सारी अजमत है मक्का को हासिल। तवाफ मक्का में, सही मक्का में, रमल मक्का में, इस्तेबा मक्का में, एहराम बांधो मक्का के लिए, और जब पूछा जा रहा है तो आप फरमाते हैं मदीना जा रहा हूं। अरकाने हज की अदायगी हो मक्का में, और हज ही के लिए जा रहे थे।
क्या बात है। और जब पूछा गया तो फरमा से काबे का नाम तक न लिया, तैबा ही कहा, काबे का नाम तक न लिया, तैबा ही कहा। पूछा किसी ने जबकि ये नुहजत किधर की है, आखिर बात क्या है, वजह क्या है, तो ये मसीहुद्दीन नहीं अपनी बोली में बताएगा बल्कि आला हजरत खुद बताते हैं। वजह ये है कि उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए, उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दिए। असले मुराद हाजिरी उस पाक दर की है, असले मुराद हाजिरी उस पाक इसलिए कि मदीने वाला ना होता, क्या बात है, मोहब्बत से बोलो, मदीने वाला ना होता तो मक्का ना होता, मदीने वाला ना होता तो काबा ना होता, मदीने वाला ना होता तो वजूदे काबा ना होता, मदीने वाला ना होता बिनाए काबा ना होता, मदीने वाला ना होता ना हतीम का वजूद होता ना मिजाबे रहमत का वजूद होता, मदीने वाला ना होता तो कोई जर्रा ना होता। आला हजरत फरमाते हैं होते कहाँ खलीलो बिना काबाओ में ना, होते कहाँ खलीलो बिना काबाओ में ना, लौलाक वाले साहिब सब तेरे घर की। आज बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं और नमाज में बड़ा तर्रा कर रहा है, कुछ तस्वीर लेकर चलते हैं, बड़ा तर्रा कर रहा है। एक शेर पढ़ना चाहता हूं, अगर पहुंच सको तो पहुंचो, पूरे अरकाने हज को उठाकर देखो। उनके तुफैल, इससे समझ गए, मगर इबादतों का हाल साबित हुआ कि जुमला फराइज फुरू हैं, साबित हुआ कि जुमला फराइज फुरू हैं। असलुल उसूल बंदगी उस ताजवर की है, असलुल उसूल बंदगी उस ताजवर की है। और होते कहां खलीलो बिना काबाओ में ना, लौलाक वाले साहिबी सब तेरे घर की है। मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे, सरकार में ना ला है ना हाजत अगर की है। और तैबा में मर के ठंडे चले जाओ आंखें बंद, सीधी सड़क ये शहरे शफाअत नगर। आज आप उर्स की महफिल में बैठे हो, एक बुजुर्ग की यादगार मना रहे हो, एक बुजुर्ग की यादगार मना रहे हो। हम अहले सुन्नत और इस इलाके के लोग कभी सरकारे सुरकाही की यादगार, अरे बोलो मनाते हो कि नहीं मनाते हो, गौसे पाक की यादगार, ख्वाजा गरीब नवाज की यादगार, सहाबा की यादगार, अहले बैत की यादगार, बुजुर्गाने दीन की यादगार। कुछ लोगों के जहन में सवाल आता है, ये मौलाना यादगार क्यों मनाते हो, यादों की क्या हैसियत है। तो आज मैं चाहता हूं, उर्स की तकरीब है, आज मैं ये बताऊं कि यादगार मनाना चाहिए कि मिटाना चाहिए। आज ये मैं साबित करूं यादगार मनाना चाहिए कि यादगार मिटाना चाहिए। मैंने कहा सुनो, ज़हनो फिक्र को हाजिर करो, पूरी तवज्जो। आज ही कुर्बानी की आखिरी तारीख थी। क़ाल असहाबु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हादिहि अदाही या रसूलल्लाह, आका से सहाबा ने अर्ज किया ये कुर्बानियां क्या हैं जो कुर्बानी आपने अल्लाह की बारगाह में पेश की। सहाबा ने अर्ज किया मा हादिहि अदाही या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानियां क्या हैं। तो मेरे आका फरमाते हैं सुन्नतो अबीकुम इब्राहिम, ये तुम्हारे बाप इब्राहिम की यादगार है। तो कुर्बानी ने बता दिया कि यादगार मनाना चाहिए, यादगार मिटाना नहीं। यादगार मनाना चाहिए, यादगार मिटाना नहीं चाहिए। मैं चाहता हूं हाथ उठाकर जोर से पूरा मजमा बोले यादगार, अरे हल्के हल्के ना बोलो, जोर से बोलो, यादगार मनाना चाहिए, यादगार मिटाना। अब आइए जरा आगे बढ़िए, हुज्जाज जब हज के लिए जाते हैं, गौर से मेरी बात को सुनो, जब हज के लिए गए काबा पे नजर पड़ी, जो दुआ किया अल्लाह कबूल फरमाता है, हजरे असवद का बोसा दिया या इस्तेलाम किया, काबा के किनारे किनारे तवाफ करिए, चक्कर लगाए, लेकिन हाजी एहराम को दाएं हाथ के नीचे से ला करके बाएं बाजू पे रखता है, यह हाथ को फ्री करता है
और पहले तीन चक्कर में सीना तांग तांग के, बाजू हिला हिला के, एड़ी उठा उठा के चलता है। अब जरा जहन पे जोर दीजिए, ये खाली सुन्नी ही नहीं करता है, सरकारे सुरकाही ही का मानने वाला नहीं करता है, आला हजरत ही का मानने वाला नहीं करता है। सुन्नी गया वो भी बाजू हिला रहा है, वह भी गया ये भी बाजू हिला रहा है। अरे कोई बुरा भला थोड़ी कह रहा हूं, सुनो गौर से। नजदीक गया वो भी बाजू हिला रहा है। मैंने कहा भाई कुरान में आया है वला तमशी फिल अर्दे मरहा, जमीन पर अकड़ करना चलो, और ये काबा के सामने मताफ के अंदर अकड़ अकड़ के चल रहे हो, एरी उठा उठा के चल रहे हो, तुम की चाल चल रहे हो, बाजू हिला हिला के चल रहे हो। अगर हिंदुस्तान में ये सुन्नी कोई काम करे जो मुस्तहब काम है, जिसकी असल हदीसों में मौजूद है, तो आप कहते हो कुरान में कहा है, कुरान में कहा है, कुरान में जो है हम वही करेंगे, तो ये काबा के सामने अकड़ अकड़ कर चल रहे हो, सीना तान तान के चल रहे हो, बाजू हिला हिला के चल रहे हो। कुरान में अल्लाह फरमाता है वला तमशी फिल अर्द मरहा, जमीन पर अकड़ करना चलो। आखिर ये अकड़ अकड़ के क्यों चल रहे हो, सीना तान तान के क्यों चल रहे हो? हजरात तवज्जो करो, जरा इसके पस मंजर पे नजर डालो। आकाए दो जहां जब काबा के तवाफ के लिए आप तशरीफ लाए सहाबा के साथ, तो मक्का के काफिरों ने देखा था ये मुसलमान जो बहुत गरीब है, ये मुसलमान जो बहुत कमजोर है, लेकिन मुसलमान सहाबा को देख करके, उनके गुर्बत को देख करके, उनके जाहिरी जिस्म को देख करके कुफार ने ताना दिया था, ये मुसलमान इतने कमजोर हैं, काबा की चौहद्दी इतनी लंबी चौड़ी है, ये क्या तवाफ कर पाएंगे, ये क्या काबा का चक्कर लगा पाएंगे। सहाबा ने जब ये सुना कि कुफारे मक्का ताना दे रहे हैं, तकलीफ हुई, आका के बारगाह करम में हाजिर हुए। इधर जो करो, आका की बारगाहे करम में हाजिर हुई है, आका ये कुफार ताना दे रहे हैं, मुसलमान बहुत कमजोर हैं, और ये काबा की चौहद्दी बड़ी लंबी चौड़ी है, ये क्या तवाफ कर पाएंगे, ये क्या चक्कर लगा पाएंगे। आकाए दो जहां आप कुछ नहीं इरशाद फरमाते हैं, अंदर बाबू सलाम से आते हैं, काबा पे नजर पड़ी, आकाए दो जहां ने हजरे अस्वद को बोसा दिया, और जब तवाफ करना शुरू किया तो तवाजो का खूगर नबी, इनके सारी का पैकर नबी, अखुवत का पैकर नबी, जो सरे नास को झुकाकर चलते थे, अतवाजो इनके सारी के साथ चलते थे, आज आका के चलने का तरीका बदल गया है। आज मेरे आका चलते हैं तो सीने अतहर को निकाल के चलते हैं, बाजुए अकदस को हिला कर चलते हैं, एड़ी शरीफ को उठा उठा कर चलते हैं, आज आका सीना तान तान के चल रहे हैं। सहाबा ने देखा, अब तवज्जो कीजिए, सहाबा ने देखा तो आकाए दो जहां सीना तान तान के चल रहे हैं, बादू शरीफ को हिला हिला के चल रहे हैं, एली उठा उठा के चल रहे हैं। जुमला नोट करो, वो सहाबी थे, सहाबी वहाबी नहीं थे। अगर वहाबी होता तो ये कह सकता था नबी चले चलने दो, हम तो कुरान की मानेंगे। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है वला तमशी फिल अर्दे मरहा, जमीन पर अकड़ करना चलो। मगर वो वहाबी नहीं, सहाबी थे, वो जानते थे नबी का चलना शरीयत है, नबी का उठना शरीयत है, नबी का बैठना शरीयत है, नबी जिसको जिसकी इजाजत दे दे वो हलाल हो जाए, और जो मना फरमा दे वो हराम हो जाए। सहाबा की शान ये है कि नबी बोले तो सहाबा पुकार उठें, फकाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी तबस्सुम रेज हूं तो सहाबा पुकार उठें, फतबस्समा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सहाबा की शान ये है, जुमले की हिफाजत करो, गैरे सहाबी कितनों बड़ा वली गौस कुतुब अब्दाल हो जाए, फकीह इमाम मुज्तहिद हो जाए, पीर फकीर अल्लामा मौलाना मुफ्ती हो जाए, कितनों बड़ा वली हो, गैरे सहाबी, सहाबिये रसूल जिस सवारी पर बैठे उस सवारी के खुर से लगने वाले जर्रे का जो दर्जा है, गैरे सहाबी, सहाबी के सवारी के खुर से लगने वाले जर्रे के मर्तबे को नहीं पहुंच सकता है, उनके दर्जे को नहीं पहुंच सकता है। सहाबाए किराम अब सीना तान तान के तवाफ कर रहे हैं, बाजू हिला हिला के तवाफ कर रहे हैं। हजरात तवज्जो करो, लेकिन उस वक्त कुफारे मक्का ने ताना दिया था, तब सहाबा और आकाए
आए दो जहां ने सीना शरीफ को निकाल के और बाजू हिला के तवाफ किया था, मगर मेरी तरफ तवज्जो करना मुसलमानों, लेकिन आखिर वजह क्या है? उस वक्त ताना दिया तब सहाबा ने ऐसा किया, मेरे आका ने ऐसा किया, लेकिन आज तो कोई ताना देने वाला नहीं है, आज कोई बाजू नहीं पकड़ता है। कहां आए हो? बिहार और यूपी और बंगाल से बूढ़े कमजोर हो, कुछ नहीं तवाफ कर पाओगे, कोई नहीं कहता है, बल्कि जज्बा दिलाया जाता है, हाजी साहब घबराओ नहीं, जमजम पियोगे टंटन हो जाओगे, चलने लगोगे, हिम्मत दिलाते हैं और ज्यादा आगे बढ़ाते हैं। आखिर बात क्या है, वजह क्या है? आज भी हाजी जाता है तो अकड़ अकड़ के तवाफ करता है और कयामत तक के करता रहेगा। गोया मेरे आका ने सीना शरीफ को निकाल कर और बाजू हिला कर तवाफ करके दुनिया को बता दिया, अल्लाह ने यह अदा कायम रखी कयामत तक हाजियों के लिए। इसका मतलब यह है कि यादगार मनाना चाहिए, यादगार मिटाना नहीं। वाह वाह, बेशक बेशक बेशक। लेकिन एक बात और बताना चाहता हूं, टाइम बहुत हो रहा है, टाइम बहुत हो रहा है, मुझे इसका लिहाज है और ख्याल है। हाजी जब तवाफ करता है तो सब मेरी तरह मुतवज्जे हो जाओ, हाजी हजरे अस्वद को बोसा लेकर के आगे बढ़ा, तवाफ की हालत में काबा हाजी के बाएं बाजू के मुकाबले में होना चाहिए, बाएं बाजू, हाजी उत्तर है काबा हाजी के बाएं, हाजी पश्चिम है काबा हाजी के बाएं, हाजी दक्षिण है काबा हाजी के बाएं, हाजी पूरब है काबा हाजी के बाएं। हदीस पाक में है युहिब्बुल्लाहु तयामुन हत्ता तनाउल वतरज्जुल, अल्लाह को दाहिना पसंद है, यहां तक कि अगर जूता पहनो तो दाहिना पांव डालो, अगर कंघी करो तो दाहिने कनपटी से शुरू करो, घर में जाओ दाहिना कदम रखो, मस्जिद में जाओ दाहिना कदम रखो, तो अल्लाह को दाहिना पसंद है। खाओ दाहिने हाथ से, पियो दाहिने हाथ से, किसी को दो तो दाहिने हाथ से, और किसी से कुछ लो तो दाहिने हाथ से, अल्लाह को दाहिना पसंद है। और तवाफ अल्लाह की इबादत है, आयन काबा के सामने, ये हाजी काबा के बाएं क्यों? जब अल्लाह को दाहिना पसंद तो तवाफ की हालत में काबा हाजी के बाएं क्यों? इजाजत है बता दूंगी ना बताऊं? रेजोर से बोलो, ये काबा हाजी के बाएं क्यों? तो पूरे मजमे से मैं पूछना चाहता हूं, एक बात बताओ, ये हमारे आपके पास सीना है कि नहीं है? अरे जोर से बोलो, अरे जोर से बोलो, किसके किसके पास सीना है जरा हाथ उठाओ, सबके पास है। अच्छा, ये खाली है कि कुछ माल है अंदर? जिसके जिसके सीने में माल है वो हाथ उठाए, माशाल्लाह सबके सीने में क्या है? एक धड़कता हुआ दिल है। अरे जिसके जिसके पास दिल है वो जोर से बोले या रसूल अल्लाह, ऐसे नहीं और जोर से बोलो, सीने में धड़कता हुआ दिल है कि नहीं है? अब मुझे बताओ ये दिल दाएं है कि बाएं? अरे जोर से बोलो, जिसको मालूम है जोर से बोले, ये सीने में दाएं तरफ दिल नहीं है, बाएं तरफ है। क्या बात, सीने में दिल ये दाएं नहीं है, ये बाएं है। जरा सा हिकमत समझो, अल्लाह को दाहिना पसंद मगर तवाफ की हालत में काबा हाजी के बाएं है, इसलिए कि हाजी के सीने में दिल बाएं तरफ है। मकसद ये है कि हाजी पूरब है दिल काबा की तरफ, हाजी उत्तर है दिल काबा की तरफ, हाजी पश्चिम है दिल काबा की तरफ, हाजी दक्षिण है दिल काबा की तरफ। एक जुमला नोट करना, लाखों हाजियों का दिल काबा की तरफ है और सबके दिल को लेकर काबा का दिल मदीना की तरफ है, काबा का दिल मदीना की तरफ है। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत तभी तो फरमाते हैं, हाजियों आओ शहंशाह का रोजा देखो, हाजियो आओ शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके काबे का काबा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मजहबे इस्लाम, पैगंबरे इस्लाम, खलीफे हुजूर ताज शरिया, उलमाए अहले सुन्नत,
हजरत अगर इजाजत दो तो एक टुकड़ा और बता दो, करम नवाजिश, बताऊंगी ना बताऊं, हाथ उठा करके बोलो बताऊंगी ना बताऊं, अब हाथ नीचे करो, बता दिया जाए, अरे जोर से बोलो, बताया जाए। बुजुर्गों का तबर्रुक ला करके आप कभी कभी रखते हो कि नहीं रखते हो, कभी अपने घर आंगन में, कभी संदूक में, और बाज लोग तो तबर्रुकात के लिए बाकायदा एक संदूक बनवाते हैं खुशबू से मुअम्बर मुअत्तर, बोलो करते हैं कि नहीं करते। बहुत से लोगों को हाँ बहुत बनाया है, बहुत बनाया है, लेकिन कुछ खसूसियात हैं अलकाब के, कुछ खसूसियात हैं। आज तो ये अलकाब के रेला में, रेली नहीं है, अलकाब का रेला है। अगर गौस कह दो, कुतुब कह दो, जो नमाज भी ठीक से नहीं पढ़ता तो मन मन में खुश रहे, हमको तो गौस कह दिया, अलकाब का रेला है, पढ़ा लिखा एक नहीं, और मुफ्ती ना कहो तो नाराज, बोलो गलत तो नहीं कहता, तो तकसीम करना पड़ता, एक मुफ्ती होता है एक मुफ्ती लिखवाता है, दोनों में फर्क है। अल्लाह ताला सबको होने की तौफीक अता फरमाए, अरे जोर से बोलो, अल्लाह होने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं मुतय्यन नहीं कह रहा हूं कौन कौन लिखवाता है, कौन कौन होता है, पर मैं मुतलक कह रहा हूं उसका फर्द जो नफ्सुल अमर में हो वही मेरी मुराद है। हम तायीन नहीं कर रहे हैं, होना और है और लिखवाना। कुछ लोग समझते हैं जुब्बा का नाम मौलाना है, जो लोग समझते हैं मामा का नाम मौलाना है, कुछ लोग समझते नहीं ये छोटा मौलाना है, एक शाल रखे कंधे पर तब बड़ा मौलाना है। कुछ लोग समझते हैं बड़े बड़े अरबाबे दरसगाह जो इल्म फन की जुल्फे बरहम को संवारते हैं सब नीचे रहे, और मैं आऊं तो अकेले ऐसे बैठूं कुर्सी पर तब बड़ा मौलाना है। जबकि ऐसे लोग स्टेज पर बैठे हैं कभी कभी, जो इस पर बैठा रहता है वो 15 साल उनकी जूती सीधी करेगा। सही हक है, मैं गलत नहीं कहता, बिल्कुल हक है, तब भी उनकी तरह नहीं बन पाए। फकीर के लिए कितनी कुर्सियां सकती हैं, लेकिन आकर मैं वहां बैठता हूं, और जब मेरा वक्त आता है तब मैं यहां बैठता हूं, जब मेरा वक्त आता है तब मैं यहां बैठता हूं। अब कुछ लोग कहेंगे हुजूर ताजू शरिया के लिए फिर काहे करते थे, भाई हम देखो जब कोई काठ आगे रख देता है लकड़ी तो पहले लकड़ी हटाता हूं तब बैलगाड़ी बढ़ाता हूं। ये तजर्बा है आपका, कोहना मश्की है आपकी। अब सुनो, तुमको सुनने आए हैं 500 लोग, 1000 लोग, तुम वहां खड़े हो जाओ तब भी लोग देख लेंगे, और ताजू शरिया को देखने आए कई लाख लोग। अब अगर सबके बीच में ऐसे नीचे बैठा दिया जाए तो हजारा हजार महरूम हो जाएंगे, जियारत ही नहीं कर पाएंगे, हजारा हजार महरूम हो जाएंगे जियारत है। तो इसलिए ताजु शरिया से अपने आप को ना मिलाओ, इल्म में, तकवा में, फिक्र में, तफक्कुह में, दयानतदारी में, दीनदारी में, जो अपने जमाने का एक बहुत चमकता हीरा है उसी को ताजु शरिया का। और हमारे अकाबिर उलमा जो हैं, जो असलाफ हैं, समझ पाए, लेकिन अब उसी की नकल करने लगो, नकल करने लगो। हमारी हैसियत जो है सुन लो, आदमी खुदा के सबसे ज्यादा करीब कब होता है, एक जुमला कहना चाहता हूं। करम करम नवाजिश, नियत बांधे नमाजी, तकबीर के लिए हाथ उठाए नमाजी, रुकू में जाए नमाजी, तहियात पढ़े नमाजी, ये सब हालत नमाज की है। मगर अल्लाह के करीब अल्लाह का बंदा सबसे ज्यादा उस वक्त होता है जब वो सजदे में होता है, इसलिए कि सजदे में कमाले तवाजो है, मुंतहाए इनकसारी है। तो गायते तजल्लुल का नाम इबादत है, या अल्लाह मैं कुछ नहीं हूं, मैं तेरी बारगाह में पड़ा हूं। तो जब बंदा आजजी के इंतहा को पहुंचता है तो अल्लाह उसे अपना कुर्ब अता फरमा देता है, अल्लाह उसको अपना महबूब बंदा। लेकिन ये भी कुर्ब सज्जे की हालत में बता दूं,
कुर्ब की हालत में, सज्दे की हालत में जो अल्लाह ने सबसे ज्यादा कुर्ब दिया, इसकी कुछ वजह समझ पा रहे हो? एक पहली वजह जो है वो तो बता दिया, कमाले तवासो, मगर इधर सुनो, नबी नबी वाली नात इनकी बहुत मशहूर है। बोलो है मशहूर की नहीं है? आज पढ़वाओगे कि नहीं पढ़वाओगे? कितने लोग पढ़वाओगे बताओ? वह देखिए, देख लीजिए हजरत, फरमाइश से पहले जरूर पढ़वाना, जरूर पढ़वाना। सब अपनी मर्जी से ये पढ़ें और नबी नबी वाली आपकी मर्जी से पढ़ें, कहो इंशाल्लाह। लेकिन मेरे सरकार के तो कई सौ नाम हैं, खाली 99 नहीं, कई सौ नाम हैं, और खाली हुजूर ही के नहीं। जिस जमीन ने हुजूर का तलवा चूमा, अल्लाह अल्लाह, उस मदीना शरीफ के कई सौ नाम हैं। उस मदीना शरीफ के कई सौ नाम हैं, मैं तफसील में नहीं जाना चाहता हूं, मगर मेरे हुजूर के जाती नाम दो, एक मोहम्मद और एक अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सब बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने भाई बुलंद इकबाल असद इकबाल साहब से कहा कि अपने सदरी की जेब से अगर कलम हो तो दीजिए, और मैंने कफील अंबर साहब से कहा कि अपने जेब से आप एक कागज का टुकड़ा दीजिए। वैसे अब तो अनाउंसर भी मोबाइल देखकर शेर पढ़ने लगे हैं, लेकिन ये इनको, इनका हाफिजा इतना कवि है, मैंने कभी नहीं देखा कि कोई पर्ची लिए हूं, सब इनको ऐसे जबानी याद रहता है। मैंने कहा कि एक कागज निकालिए, और जब कलम और कागज इकट्ठा हो गया, मैंने आपसे हजरत से कहा, हजरत क्या नाम आपका? मौलाना खुशबू वैशालवी साहब। मैंने कहा जब खुशबू आप हैं तो बिखेरो खुशबू, ये कलम लीजिए कागज लीजिए और हुजूर का नाम लिखिए, क्योंकि खुशबू है उसका काम छिपाएं तब भी नहीं छिप पाएंगे। मुश्क आनस की खुद बुबोयत ना कि अत्तार बुबोयत। मैंने कहा हुजूर का नाम लिखो मौलाना, चूंकि खुशबू है और खुशबू चंचल होती है, एक शायरी की कलर इस्तेमाल कर लिया, यानी वो फैल जाती है। मौलाना ने नजर उठाया, कहा कि हजरत आप ही बोले हो कई सौ नाम हुजूर के हैं, तो कौन लिखूं? क्या बात है, कौन लिखूं? मैंने कहा सिफती नाम मत लिखिए, जाती नाम लिखिए। फिर इन्होंने नजर उठाई, कहा भी आप ही तो बोले हो जाती नाम दो है, आसमानों में नाम अहमद है, जमीन पे नाम मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाती नाम दो है, कौन लिखूं? मैंने कहा जो सबसे मशहूर है वही लिखो, क्या बात, जो सबसे मशहूर है वही लिखो। लब पे आ जाता है जब नामे जनाब, तो मुंह में घुल जाता है शाहदे नायाब, वज्द में आके आए जा बेताब, अपने लब चूम लिया करते हैं। मौलाना साहब ने फौरन कागज के सीने पर कलम चलाना शुरू किया, गोल गोल बनाया। मैंने कहा ठहरिए, ये बताइए गोल गोल क्या बना रहे हैं? कहने लगे लफ्ज़े मोहम्मद की मीम बना रहा हूँ। अरे जोर से बोलो सुभान अल्लाह, हाथ उठा करके बोलो या रसूल अल्लाह। मैंने कहा ये गोल गोल क्या बना रहे हैं? बोले लफ्ज़े मोहम्मद की मीम बना रहा हूँ। एक लकीर नीचे ला करके दाएं तरफ मोड़ दिया। मैंने कहा अब क्या बना रहे हैं? बोले लफ्ज़े मोहम्मद की हा बना रहा हूं, जिसको है कहते हैं। और उसके बाद फिर एक लकीर नीचे लाए, गोल गोल बनाने लगे। मैंने कहा ये अब फिर क्या गोल गोल बनाने लगे? कहा मोहम्मद की दूसरी मीम बना रहा हूं। फिर एक लकीर ऊपर ले जाकर के नीचे लाए। मैंने कहा अब क्या बना रहे हैं? कहने लगे मोहम्मद की दाल बना रहा हूं। मैंने कहा लिख चुके? बोले हां। मैंने कहा कागज मुझे दो। मैंने पूरे मजमे के सामने किया, ये कागज के सीने पर लफ्ज़े मोहम्मद की शक्ल देखो, लफ्ज़े मोहम्मद बोल रहा हूं, लफ्ज़े मोहम्मद की शक्ल देखो। अब आप देखे और अपने आंखों को, आंखों की बिनाई आपने बढ़ाया। मैंने कहा अब यह लफ्ज़े मोहम्मद की शक्ल कागज पे देखते जाओ और अपने आबादी की मस्जिद में जाओ, और जब कोई नमाजी सजदे में होता है तो सजदे में लेटा नहीं रहता है, बल्कि पूरे जब सजदा करता है तो घुटने को मजबूती से पकड़ता है और जमीन पे सबसे पहले घुट
घुटना टेकता है, घुटना टेक करके दलालते हाल से बताता है, या अल्लाह किबरियाई तेरे लिए, बड़ाई तेरे लिए, अजमत तेरे लिए मैं कुछ नहीं हूं, मैंने तो तेरी बारगाह में घुटना टेक दिया है। अब घुटना टेकने के बाद अपने हाथ के पंजे को जमीन पर रखता है और दोनों पंजों के बीच में पहले नाक को जमीन पर रखता है, फिर पेशानी को रखता है, और ये हाथ के हिस्से को न पेट से बगल से मिलाएगा और न टिटहरी की तरह इसे उठाएगा, बल्कि बैन बैन रखेगा। फुकहा फरमाते हैं कि अगर बकरी का छोटा सा बच्चा आना जाना चाहे तो चला आए चला जाए। और मर्दों के सज्दे की कैफियत बता रहा हूं, ये पेट को रान से टच नहीं करेंगे, हां करीब करेंगे, और रान को पिंडुली से मिलाएंगे नहीं। ये मर्दों के लिए बता रहा हूं, औरतों के लिए नहीं। ये रान को पिंडुली के करीब करेंगे। अब आप आंखें बंद करो, एक सजदा करने वाला जब सजदा करता है तो उसके बदन की कैफियत क्या होती है। मैंने कहा अब कागज उठाओ, ये कागज के सीने पर लफ्ज़े मोहम्मद लिखा है, लफ्ज़े मोहम्मद को देखते जाओ और सजदा करने वाले के बदन के हालत को देखते जाओ, तो सजदा करने वाला जब हाथ के पंजे के बीच में जो गोल गोल सर है, ये लफ्ज़े मोहम्मद के मीम का जलवा है, ये हाथ का हिस्सा है, ये लफ्ज़े मोहम्मद के हा का जलवा है, और ये रानो ये पीठ और कमर का हिस्सा है, ये लफ्ज़े मोहम्मद के दूसरी मीम का जलवा है, रानो पिंडली का हिस्सा है, ये लफ्ज़े मोहम्मद के दाल का जलवा है। पुकार उठो कि जब अल्लाह का बंदा सजदे की हालत में सजदा खुदा के लिए, लेकिन अपने बदन को जब लफ्ज़े मोहम्मद की तरह बना लिया तो नबी के नाम का सदका है कि खुदा ने उसे अपना कुर्ब अता फरमा दिया है, अल्लाह ने उसको अपना करीबी बना लिया है। आला हजरत अजीमुल बरकत इमाम अहले सुन्नत तभी तो फरमाते हैं, वो नामी की नामे खुदा नाम तेरा रऊफो रहीमो अलीमो अली है, और मैं क्यों कर कहूँ ना हबीबी अगिश्ली, इसी नाम से हर मुसीबत टली है, और शफाअत करे हश्र में जो रजा की, सिवा तेरे किसको ये कुदरत मिली। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उर्से मुकद्दस, सुभान अल्लाह, वाह वाह। देखिए आधा घंटा लेट बैठा ले तो थोड़ी देर और, भाई ये तो तूती है नगमा सरा, क्या इरादा है? अरे जोर से बोलो तो, हाथ उठाकर बोलो या रसूल अल्लाह, अरे जोर से बोलिए और मोहब्बत से बोलिए। अच्छा एक बात बताओ, सांस लेते हो कि नहीं लेते हो, ले रहे हो कि नहीं? जब से जलसे में आओ कितनी बार सांस लिए बोलो, हंसो, हंसे तो सांस लिए, सुभान अल्लाह कहे तो सांस लिए, या रसूल अल्लाह कहे तो सांस लिए, जो ऊपर है वो भी ले रहे हैं, जो नीचे है वो भी ले रहे हैं, बोलो ले रहे हो कि नहीं ले रहे हो? जोर से बोलो, कभी अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी बाहर, बोलो है कि नहीं? और ये बाहर आए और बाहर की हवा रास आ जाए अंदर ना जाए, जिंदा रहोगे? जोर से बोलो। और अंदर जाए अंदर ही रह जाए, बड़ा अच्छा लग रहा है बाहर ना निकले, जिंदा रहोगे? अरे जोर से बोलो, रहोगे? तो कभी सांस अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी बाहर, बाहर आ गई ना जाए तो क्या करोगे, कुछ कर पाओगे? जोर से बोलो, कहे 1000 दे दो अंदर आ जाए, और अंदर आ जाए बाहर ना निकले, कुछ कर पाओगे? 2000 दे दो बाहर आ जा, आएगी नहीं? तो बाहर आ गई फरहत, और बाहर ही रह जाए तो मौत, इशारा समझो, और अंदर आ जाए फरहत और ना निकले तो मौत, क्या बात है। लिहाजा जो सांस अंदर जाए दो शुक्रिया, और जो बाहर करो तो दो शुक्रिया। तो सोए हो सांस ले रहे हो, जागे हो सांस ले रहे हो, गुस्से में हो सांस ले रहे हो, हंस रहे हो सांस ले रहे हो, मोटरसाइकिल चला रहे हो सांस ले रहे हो, बस में बैठे हो सांस ले रहे हो, तो रातों दिन सांस लेना बंद होता है, कभी कभी अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी बाहर, कभी अंदर कभी बाहर, और जो सांस बाहर आए दो शुक्रिया, और अंदर लो दो शुक्रिया। ये तो बुजुर्गों से पूछो, तब एक मरतबा सांस लो,
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, फिर बाहर करो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अंदर किया सुभान अल्लाह फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो हर सांस पे दो दो शुक्रिया सुभान अल्लाह कहते रहोगे तो खेत कब जोतोगे, कारोबार कब करोगे, अम्मा अब्बा की खिदमत कब करोगे, कमाओगे कब, हर सांस पे दो शुक्रिया। तो एक नुस्खा बताकर जा रहा हूं, क्या बात है, एक नुस्खा बताकर जा रहा हूं। जलसे बहुत हो रहे हैं, उर्स की महफिलें बहुत हो रही हैं, एक नुस्खा बताकर जा रहा हूं। रातों दिन मिलाकर 5 वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ो तो जिसने 5 वक्त की नमाज पढ़ लिया गोया उसने 24 घंटा शुक्रिया अदा कर दिया। कहो इंशाअल्लाह, नमाज की पाबंदी, अरे जोर से बोलो इंशाअल्लाह, नमाज की पाबंदी इंशाअल्लाह। लेकिन नमाज कैसी पढ़ोगे, हुजूर का ख्याल आए नमाज नहीं होगी, वैसी नमाज नहीं, वैसी नमाज नहीं। गाय बैल का ख्याल आ जाए नमाज हो जाएगी, और हुजूर का ख्याल आए तो नमाज नहीं होगी। माज अल्लाह बोलो, अरे जोर से बोलो। मसीहुद्दीन कहता है बगैर हुजूर के ख्याल के नमाज होगी ही नहीं। क्या बात है, बेशक बगैर हुजूर के ख्याल के नमाज, एक बात बताओ बगैर तहियात के नमाज होगी। उलमा यहां बैठे हुए हैं, इनसे फतवा ले लो, बगैर तहियात के नमाज होगी? और तहियात क्या है, التحيات لله والصلوات والطيبات، يا الله مالی عبادت تیرے لیے، بدنی عبادت تیرے لیے، ہر طرح کی عبادت تیرے لیے۔ تو حضور نے لامکاں پہنچ کر، میں ایک خاص بات کہنے جا رہا ہوں، اللہ کی بارگاہ میں عبادت کا تحفہ پیش کیا۔ آج اگر پابندی سے 2 سجدہ کر لے تو 3rd سجدے میں الہام کے انتظار میں رہتا ہوں۔ मुरीदों को दिखावा के लिए इसे 4-5 मरतबा तस्बीह घुमा दे तो समझता है बिल्कुल गौसे पाक के दाहिने हम बैठ चुके हैं। अब कुछ जालिम तो ऐसे हैं, एक जुमला देना चाहता हूं, कहते हम तो पहुंचे पहुंचाए हैं, हमको नमाज रोजक क्या जरूरत है, नमाज वो पढ़े जो पहुंचा नहीं है, ये तो पहुंचे पहुंचाए हैं। गांव गांव आते हैं और पीर बना करके बेडरूम में लेटाते हो, मस्जिद बगल में है, ना जोहर में गया ना असर में गया ना मगरिब में गया ना ईशा में गया ना फजर में गया, नहीं गया तो नहीं गया, कमरे में भी नहीं पढ़ा। अगर कोई आलिम आए कह दे अरे बाबा नमाज तो चाय से ज्यादा केतली गर्म रहती है, चाय से ज्यादा केतली गर्म है, जिसके यहां कयाम कहा अरे चुप मौलवी तुम क्या जानो, हजरत की दुआ तो बहुत कम लगती है, बददुआ बहुत लगती है। तो जितने भंगराजी हैं सब मिलकर मेरे लिए बद्दुआ करो, दुआ तो कम लगती है बद्दुआ बहुत ज्यादा लगती है। सुन लो, जहन को हाजिर करके मैं पूरी तवज्जो आपकी चाहता हूं मुसलमानों, नमाज ये जरूरी चीज है, नमाज बहुत जरूरी चीज है। और जो मैं कहना चाहता हूं उसको सुनो, ऐसे लोगों से मुरीद मत हो जो दीन से तुमको दूर कर दे। बहुत हकीकत चीज़ ये सरकारें सुरकाही ऐसे नहीं बने, सबसे बड़ी चीज है। वाह वाह, कहां सुरकाही, एक गांव की शहर है गांव, लेकिन उस गांव का की शोहरत सिर्फ एक आशिक के तलवे को चूम लिया, एक आशिक के तलवे को। तो खंडर भी अगर खाजा का तलवा चूमे तो बंजर ना रहे, वो अजमत के लिहाज से संजर हो जाए। वाह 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 वाह, समझ पा रहे कि नहीं समझ पा रहे, अजमत के लिहाज से वो संजर हो जाए। अब जरा जहन पे जोर दो, कहते हम तो पहुंचे पहुंचाए, हमको नमाज रोजा क्या, मौलवी लोग पढ़े, ये लोग पहुंचे पहुंचाए नहीं है, ये तो खाली तकरीर करते हैं। बात को समझिए, हुजूर से पहुंचा हुआ कौन है, क्या बात, वाह वाह वाह, बेशक। हुजूर वहां गए जहां बाबा तो छोड़ो वली तो छोड़ो, न कोई नबी गया न रसूल। हुजूर वहां गए नहा ना कोई नबी गया ना कोई, और वहां पहुंचकर अल्लाह को देख रहे,
फिर भी इबादत पेश कर रहे, फिर भी इबादत पेश कर। अत्तहियातु लिल्लाह, या अल्लाह माली इबादत तेरे लिए, बदनी इबादत तेरे लिए। क्या समझे, बंदा चाहे जितना बड़ा हो जाए मगर बंदे के लिए खुदा की बंदगी जरूरी है। बंदे के लिए खुदा की बंदगी। आज इतराज करते हैं लोग कि उर्स के नाम पर जलसा सजा करके, और लोग कभी सरकारे सुरकाही पर सलाम, कभी आला हजरत पर सलाम, और कभी ख्वाजा साहब पर सलाम, कभी शाते गली पर सलाम, कभी मुफ्ती आजम पर सलाम, कभी तालू शरिया पर सलाम। चलो नबी पर सलाम भेजो, लेकिन वली पर क्यों, मौलाना पर क्यों? मन गई यही तहियात पढ़, यही तहियात पढ़ो। अल्लाह की बारगाह में सरकार ने इबादत का तोहफा पेश किया तो अल्लाह ने जवाब क्या दिया, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ऐ नबी तुम पर सलाम हो। तो तहियात ने बता दिया कि इबादत खुदा की करो और सलाम मुस्तफा पर पढ़ो। इबादत खुदा की करो और सलाम मुस्तफा पर पढ़ो। अब यहीं पर मैं बताना चाहता हूं कि जब हुजूर को सलाम करोगे अस्सलाम वालेका अय्युहन नबी, तो ख्याल आएगा कि नहीं आएगा? अरे जोर से बोलो, सलाम करोगे तो ख्याल आएगा कि नहीं आएगा? यकीनन आएगा। तो सलाम बगैर ख्याल के नहीं, और बगैर सलाम के तहियात नहीं, और बगैर तहियात के नमाज नहीं, तो बगैर हुजूर के ख्याल के नमाज नहीं, बगैर हुजूर के ख्याल के नमाज नहीं। तो अल्लाह ने फरमाया अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ऐ नबी तुम पर सलाम हो। तो हुजूर ने क्या अर्ज किया, अस्सलामु अलैना वअला इबादिल्लाहिस सालिहीन, या अल्लाह हम पर भी सलाम हो और तेरे नेक बंदों पर भी सलाम हो। खास नेक बंदे अल्लाह के, ख्वाजा नेक बंदे अल्लाह के, सरकारे सुरकाही नेक बंदे अल्लाह के, आला हजरत नेक बंदे अल्लाह के, अल्लाह के वली नेक बंदे अल्लाह के वली, तेरे नेक बंदों पर भी सलाम हो। पता चला नबी पर सलाम भेजना ये अल्लाह की सुन्नत है, और वली पर सलाम भेजना ये रसूलुल्लाह। तो किसी के चक्कर वक्कर में मत आना, सुन्नियत पे हमेशा कायम रहना, सुन्नियत पे हमेशा कायम रहना। याद रखना नबी की मोहब्बत असले ईमान है, नबी की मोहब्बत जाने ईमान है, नबी की मोहब्बत रूह ईमान है, नबी की मोहब्बत जौहरे ईमान है। आज के इस जलसे का यही पैगाम है, अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, और ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। प्यारे हबीब को पुकार, प्यारे नबी का नाम ले, दामने मुस्तफ़ा में आ, पाए रसूल थाम ले। वमा अलैना इल्ला अल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहु।